अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं यासिर खड़क और आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं यासिर बर्ड्स अकेडमी। तो दोस्तों, इस तंतलाती धूप में जो है आपके लिए एक मज़ेदार टॉपिक लेकर आए हूं और आज बहुत से लोगों की हेल्प होने वाली है और मैं भी आज बहुत कुछ सीखूंगा, क्योंकि आज मैं आपको नहीं बताने वाला। आज किंग ऑफ फिंचेस मुश्ताक भाई के पास आया हूँ और उनसे आप लोगों के मसले जो आप लोग मुझसे पूछते हैं वो इनका पहुँचाऊंगा। थंबनेल से आपको क्वेश्चन तो पता लग गया होगा कि ऐसा क्या हो गया है कि फिंचेस के बच्चे मरने शुरू हो गए हैं। मैं बताता चलूँ, जो नीचे उतर आते हैं वो भी मर रहे हैं, कुछ मटकियों में भी मर रहे हैं। तो ये सारा कुछ जो है मैं आज की वीडियो में आप लोगों को कवर करके दिखाऊंगा मुश्ताक भाई से। तो मुश्ताक भाई, आपसे गुजारिश है कि आप आ जाएं और ये देखें जी, बिल्कुल एक्टिव और धूप में जो है बिल्कुल विटामिन डी पूरा है मुश्ताक भाई का, जिस तरह बर्ड्स के लिए लगाया है। और अब मुश्ताक भाई, सवाल तो आपने सुन लिया होगा, लेकिन आपको रस्मी कार्रवाई में दोबारा कह लेता हूँ। तो मुश्ताक भाई, लोगों का सवाल ये आ रहा है बहुत ज़्यादा और बहुत लोग परेशान हैं और आप लोगों की और आपकी आगाही अभी तक नहीं पहुँची है कि यार ये जो परिंदे मर रहे हैं तो वो आप ही जो है फिंच का जो है मसीहा है। तो मैंने कोशिश की कि यार आप बनाए, इससे पहले मैं ये आपकी वीडियो जो है लोगों तक पहुँचा लूँ। मुझे ये पता है कि आप ज़रूर बनाएंगे, लेकिन पहले आप इसका आंसर दे दें कि बच्चे जो मर रहे हैं। ये वाली होशियारी ये कर रहा है ना। मेरे पास जो वीडियो एडिटिंग में होती है, टाइम की कमी होती है, ये देख लेता है कि ये वीडियो इससे पहले मेरे चैनल पे अपलोड हो, ये ठक करके जो है ना पहले ही ओके देखते ही वार कर देता है, गर्म लोहे पे चोट मार देता है। इस टॉपिक को कवर करना था क्योंकि इस वक्त की ज़रूरत है। अच्छा है, इसकी थ्रू जाएगी तो ये होगा कि आपके पास एक इन्फॉर्मेशन होगी, जो आपके सवालात इसकी वीडियो के कमेंट्स में आ जाएंगे तो उन्हें मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो पे कवर कर सकता हूँ। तो ये भी आपको अच्छा बेनिफिट मिल जाएगा। अच्छा, हो ये रहा है कि आजकल जो है अमवातें हो रही हैं मौसम तब्दील होने के बाद। अब लोगों का ख्याल सबका यही चला जाता है कि मौसम तब्दील हुआ है तो लामल्ला, जब मौसम तब्दील हुआ है तो सर्दी का ही मौसम आया है ना। सबका फोकस टोटली चले जाता है सर्दी पे, वो हीट वगैरह इन चक्रों में लग जाते हैं। लेकिन कुछ चीज़ें हम इग्नोर कर देते हैं। सही है, सर्दी के लिहाज से प्रोटेक्शन तो होनी चाहिए, वो भी हम बात करेंगे कि किस तरह से करनी चाहिए। लेकिन सर्दी की प्रोटेक्शन में हम इतना आगे बढ़ जाते हैं कि हम दूसरी गलतियाँ कर बैठते हैं। गलती नंबर एक, हम क्या कर बैठते हैं कि चूंकि देखें, पहले के अगर गर्मी के मौसम की बात करें और जिस जगह पे मैं खड़ा हूँ यहाँ की बात करूँ तो यहाँ पर 7 बजे, 7 साढ़े 7 बजे लगभग मेरे ख्याल में अंधेरा होता था ना गर्मियों में। गर्मियों में 7:45 हाँ। 7:45। अब आप देखें, इस जगह पे हम खड़े हैं और 7:45 पे अंधेरा होता है और मैं अपनी कॉलोनी को समझ लें पौना अच्छा, घंटा अंधेरा पहले। जो है गुप अंधेरे की बात हो रही है, जो हल्का हल्का अंधेरा वो 7:30 ही होता था। अब देखें, अगर तो 7:30 पे हल्का फुल्का अंधेरा हो रहा है तो हम आधा घंटा पहले इसको पैक करते थे ताकि ये अपनी अपनी मटकियों में चले जाएं और शाम का दाना खुद भी खा लें और बच्चों को भी खिला दें। अब 7 बजे को देखें और इस वक्त मैं 4:15 4:30 बजे इसे गिरा देता हूँ। कितना बड़ा मतलब डिस्टेंस देखें टाइम का कि कितना ज़्यादा डिफरेंस है। अब उसमें होता है क्या है, बड़ा बर्ड तो फिर भी सरवाइव करता है, लेकिन वो इस तरह से सरवाइव करता है कि एक दिन वो थोड़ा भूखा रहता है, 2 दिन भूखा रहता है, वो वीक होने की तरफ जाता है, मरता नहीं है। लेकिन जो बच्चे होते हैं, जो फीड पर उनके होते हैं, देखें बच्चे को फीड चाहिए होते हैं हर 3 घंटे बाद, 4 घंटे बाद फीड चाहिए उसको। तो वो जो 4 बजे आप लोग पैक कर देते हैं, अंदर हो जाता है अंधेरा, आपको बाहर दिखता है। जैसे मैं यहाँ से देखें, यहाँ से अगर मैं इसको बंद करूँगा, मुझे यहाँ तो वो रोशनी दिख रही है ना सूरज की, लेकिन मैं ये कंसीडर कर रहा हूँ कि यार यहाँ तो रोशनी है, अब चले जाएंगे। लेकिन जब हम पैक करते हैं, चूँकि हमने सर्दी से प्रोटेक्शन करनी है, मोटे मोटे टाट तरपाल इस तरह की चीज़ों से करनी है, जब वो हवा को रोक देते हैं तो वो रोशनी को भी तो ब्रेक करते हैं। तो जब हम गिराते हैं अंदर हो जाता है घुप अंधेरा। आपकी मटकियों में जितने अंडे हैं, जिन जिन मटकियों में बच्चे हैं, जो बाहर बच्चे हैं, अब मटकी जब आप अंधेरा करने के लिए आते हैं, नीचे परिंदे सारे नीचे होते हैं ना, आपके इशारे पे तो मटकी पे जाते नहीं। आप जब गिरा देते हैं वो अपने पास मटकी में नहीं जाते। अंडे ठंड से टेम्परेचर आउट हो जाता है, अंडे ख़राब, बच्चे ठंड से भी मरते हैं, भूख से भी मरते हैं मटकियों के अंदर। जो सेल्फ मदर फीड पे नीचे थोड़े पर वाले आए होते, कवर हुए बच्चे, जिनको 3-4 घंटे बाद फीड चाहिए, उनको मिल नहीं पाती। अब 4 बजे, आप चले 5 बजे अगर आपने बंद किया है शाम में, अब सुबह के 5 बजे तक आप कैलकुलेट करें कितने घंटे हो गए। इतने घंटे तक वो जो है प्यासे रहते हैं। तो वो अब जब कमज़ोर जिस्म होता है ना, पेट में कुछ नहीं होता, तो सर्दी भी बड़े असर करती है। कमज़ोर बच्चा है यानी पेट में कुछ नहीं है, इसकी तकलीफ़ में भी है, बाहर की तकलीफ़ में भी है, वो मरता है। अब आप सोचते हो सर्दी से मरा है, सर्दी प्लस भूख से मरा है। अब आपने दोनों का ख्याल करना है। वीडियो लंबी होगी लेकिन जिसने देख ली ना वो शहंशाह बन जाएगा इसका। अब आपने करना है क्या है, अब आपके पास तो ऑप्शन नहीं है ना, क्योंकि बंद भी तो करना है। इस टाइम पे, जिस टाइम पे आप बंद करते हैं उस टाइम के बाद ठंड शुरू हो जाती है। आपने बंद इस तरह से करना है, आपने बल्ब का निज़ाम इस तरह से बनाना है कि ज़ीरो का बल्ब भी आपके पास कॉलोनी में लगा हुआ हो। फिलिप्स के जो पहले बल्ब आते थे शीशे वाले, अब किसके, एडिसन की, एडिसन जो अब एडिसन टाइप के या जिसके भी आते हैं शीशे के रोशनी वाले, पीली रोशनी वाले बल्ब, इनको भी इंस्टॉल कर दें। मैंने सेरेमिक बल्ब का जिक्र किया अपनी वीडियो में, वो लगा सकते हैं, वो लगाएं। इस तरह की 3 कैटेगरी के लगा दें। अब मैं आपको फ़ायदे बताता हूँ।
मगरिब के बाद जब बंद करने जाएंगे ना आप, सबसे पहले आपने क्या करना है, एक रोशनी वाला, पीली रोशनी वाला जला दें, उसके साथ जीरो का भी जला दें। एक मिनट, मैं यहाँ पे मुश्ताक भाई को रोकता हूँ, लेकिन जो है अभी तक तो हमने आपको डिफरेंस टाइम का बताया, ये मैं गर्मियों की मगरिब का टाइम और सर्दियों की मगरिब का टाइम। लेकिन इसके साथ मैं आपको बताऊँ कि अगर गर्मियों में की बात करूँ तो 7 बजे अगर अंधेरा होता है तो सुबह 3:45, 4, 4:30 बजे जो है रोशनी भी हो जाती है। लेकिन सर्दियों की बात करूँ तो ये 7 बजे तक जो है वैसी रोशनी नहीं होती, और लोग जो है सर्दी के डर से उन्हें 8-9 बजे तक वैसी कपड़ा या पर्दा या शीट वगैरह हटाते नहीं। मुश्ताक भाई इसके बारे में ऐसा क्या ही है ना, टाइम ड्यूरेशन बहुत बढ़ जाता है। मैं खुद इतनी हल्कसी करता हूँ कि कभी दिल नहीं चाह रहा तो मैं कहता चल यार 1-2 घंटे और कर लूँ, लेकिन गलत है। लेकिन मेरा निज़ाम जो है ना, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने लाइटिंग का निज़ाम किया हुआ है, और मैंने दिल बड़ा किया हुआ है कि यार बिल आएगा ना। अब देखें मेरे जो पट्टे मरे ना, 6-6, 7-7 मरे पिछले दिनों, मैं कैलकुलेट करूँ तो वो तकरीबन 10,000 के करीब बन गया, मिसाल के तौर पर। अब अगर मैं सोचूं यार महीने का बिल अगर 5,000 भी मेरा आ जाता है तो मुझे ये बेहतर है बजाय इसके कि एक महीने में मैं 10,000 का नुकसान करूं। समझे, दुख अलग होता है जानदार का। दोबारा आते हैं लाइटिंग के, तो आपने बंद करते वक्त क्या करना है, जीरो का बल्ब भी दबाया और रोशनी वाला बल्ब भी जला दिया, पर्दे तरपाल करके घुप अंधेरा कर दिया आपने, जिस तरह से आप करते हैं डेली ना, अंदर लाइट जल रही हैं। अब आपने क्या करना है, जब आपने पैक कर दिया तो आप अपने बोर्ड के पास जाएंगे जहाँ पे आपने सिस्टम रखा हुआ है ना, बटन सिस्टम, वहाँ पर जाकर पीली रोशनी वाले बल्ब को आप बंद करेंगे। अब आपने बंद करने का तरीका ऐसे, एक दफ़ा बंद किया, कुछ सेकंड रुक गए, फिर खोल दिया, फिर कुछ सेकंड रुक गए, फिर बंद किया, फिर कुछ सेकंड रुक गए, खोल गया। 2 से 3 दफ़ा जब आप ये सिग्नल देंगे तो परिंदा जब अंधेरा होगा डरेगा कि ये क्या हो गया। जब आप थोड़ी देर बाद रोशनी करेंगे तो वो फ़ौरन अपने टारगेट पे पहुंचेगा। 3-4 दफ़ा आप ये करेंगे, उसके बाद आप बंद कर देंगे तो ज़ीरो की रोशनी को आप देखना है। ज़ीरो का बल्ब आपकी कॉलोनी में इतनी रोशनी दे कि जो मटकियाँ नज़र आ रही हैं, और थोड़ा सा मुताला कर लें, परिंदे आपको दिखेंगे उड़ते हुए मटकी की तरफ जाएंगे, जाके जब मटकी के होल में घुस जाएंगे, समझ जाए आपका निज़ाम बिल्कुल परफेक्ट है। ज़ीरो का बल्ब लगाए रखें और उसके बाद सारी चीज़ें पैक कर दें, तो ये आपका हो जाएगा ओके का काम। फिर सुबह 6 बजे के करीब जब आप उठेंगे तो उठ के आपने रोशनी वाले बल्ब जला देने। ये नहीं उठाना क्योंकि सुबह सर्दी होती है, आपने ये तरपाल वगैरह नहीं उठाना, अंदर रोशनी वाला बल्ब जला दें ताकि दाना पानी खा लें। ये तरीक़ेकार करेंगे तो आपके बर्ड्स इस वाली कंडीशन से दूर रह जाएंगे। दूसरी कंडीशन में जो रिसेंटली हमने, यासिर ने भी बताया, मैंने भी बताया, अपनी लास्ट वीडियो देख लें यासिर की भी मेरी भी, उसमें हमने दाने के बारे में बताया। दाना इस वक्त पाकिस्तान में जो सप्लाई हुआ है वो बहुत गंदा हुआ है, उससे इंटरनल प्रॉब्लम्स आ रही हैं, मैदे की, अंतड़ियों की, और अगर आप गंदा पानी पिला रहे होंगे तो गुर्दे की आ रही होंगी, इसी तरह जिगर वगैरह की आ रही हैं। आप अक्सर देखें आपकी फिंचों की जो वेंट का एरिया होता है वो सॉइल हुआ होता है, फूला फूला सा होता है, वो सारा यही होता है कि गंदगी जितनी जा रही है ना पानी के थ्रू, दाने के थ्रू, तो आपको अपनी फीमेल्स में ज़्यादातर दिख रहा होगा। मैंने उसका पोस्टमार्टम भी करवाया था, तो वहाँ डॉक्टर से भी डिस्कशन हुई थी, तो उसमें ओवरी के मसले बताए थे, लेकिन उन्होंने सही तरीके से डायग्नोज नहीं कर पाए। उन्होंने कहा छोटा परिंदा है, इसके सिम्टम हमें जजमेंट की तरफ नहीं लेके जा रहे। तो ओवरऑल जितनी मेरी डिस्कशन हुई उसमें गंदा पानी और गंदे दाने का जिक्र आया था, तो फिर मैंने वीडियो में आपको दिखाया भी है, यासिर के पास भी वीडियो अवेलेबल है, मेरे पास भी वीडियो अवेलेबल है कि हमने दाने को साफ़ किया। तो आप लोग भी दाना साफ़ करें, दाना गंदा आ चुका है। अच्छा, दाना गंदा 2 तरीके का होता है, एक तो ये है कि उसमें मिट्टी मिली हुई होती है, वो गंदा होता है। दूसरा, जब ये बागात में होते हैं या खेत में होते हैं, वहाँ पर इन पे केमिकल स्प्रे किए जा रहे होते हैं ताकि सुंडी वगैरह कीड़े मकोड़े से फसल को बचाया जा सके, तो वो जो केमिकल्स हैं वो भी लग के आ रहे होते हैं। तो हो सकता है इन दोनों में से कोई एक चीज़ उस पर इफ़ेक्ट करेगी। वॉश कर लेने से आपका दाना बिल्कुल सोने की तरह निखरा निखरा सा हो जाएगा और आपको दाने की तरफ से कोई नहीं होगा। इससे आपका परिंदा हेल्दी होगा, इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग होगा। ये चीज़ हो गई। अगर गंदा दाना जिसका भी चल रहा है, जिनका भी गंदा दाना चल रहा है, तो वो एप्पल साइडर विनीगर का इस्तेमाल करें। अगर अद्वियात की तरफ नहीं जा रहे, अद्वियात की तरफ जाएंगे तो बहुत लंबी फहरिस्त शुरू हो जाएगी। अगर आपको लगता है आपके बर्ड में ये, तो एप्पल साइडर विनीगर, वो वीडियो यासिर के उसमें देख लें या मेरे पास देख लें, उस तरह से इस्तेमाल करेंगे तो बचत हो जाएगी। इसमें मुश्ताक भाई एक और चीज़ जो आई है, सर्दियों के मोशन जो हमें देखने में मिले हैं और हाँ। बहुत ज़्यादा, और मुझे तो इसलिए भी मिले हैं, मैं जब दाना चेंज करता हूँ तो वो बाकायदा गीला होता है। एक होती है आपको जो उनकी जो बीट वगैरह होती है वो तो सूखी भी आपको मिल जाती है, लेकिन अब जब जो है आजकल देखा जा रहा है बिल्कुल नम नज़र आ रही है हर चीज़, और उसमें जो है बिल्कुल बीट वाला आंसर ही नहीं पाए जा रहे, बिल्कुल पानी पानी की तरह। तो वो मैंने बड़ा नोट करने के बाद देखा है कि यार वो इनको मोशन लगे हुए हैं, और ये तकरीबन हर जगह पे ये पाया जा रहा है। ये लोग भी देख रहे होंगे ना, आप लोग भी फेसबुक और दीगर जितने भी डिस्कशन होती हैं बर्ड्स की, वहाँ देख रहे हैं कि डेड बॉडी जो दिखा रहे हैं ना परिंदों की, फिंचेस की, उसकी जो वेंट है उसमें बीट चिपकी हुई होती है। वो बीट इसलिए चिपकी हुई, जो हमने मुताला किया कि सर्दी से इनको ठंड ठंड के मोशन लग रहे हैं इनको, या इनको खाली पेट रहते हुए भी कोई पेट में मरोड़ हो रहा है। बहरहाल मोशन की कैटेगरी है। जो इनकी वेंट पे आपको बीट दिखती है तो आपका तसव्वुर जा रहा होता है शायद ये मोशन में आ रहा है। अगर तो हम कंसिडर करें कि मोशन में ही मर रहा है तो फिर दाने वाला मसला है कि दाना गंदा खिलाया जा रहा है।
वरना ये ठंड के मोशन है और ठंड में ये मामला हो रहे हैं। आपने उसकी सरफेस पे अपनी कॉलो, अच्छा जिनके पास केजीज हैं, ग्रिल के नीचे जो है ना, ग्रिल के नीचे गत्ते वगैरह बिछाएं, जैसे कोई भी कॉटन होते हैं गत्ते बिछाएं, घास फूस रखें ताकि उनको पाँव से ठंड ना आए, क्योंकि इंसान और जानदार जितने भी होंगे उनको पाँव से ठंड ज़्यादा असर करती है। तो आपने ये करने, कॉलोनी है उसमें लकड़ी के बुरादे या गदा घास वैसी नेस्टिंग वगैरह देते हैं, पूरी सरफेस को ढक दें और सिर्फ दाने पानी का एरिया जो है ना उसको थोड़ा डिस्टेंस रखें, क्योंकि वहाँ से जब पानी घास के नीचे जाएगा तो कीचड़ बनेगी, कीड़े बनेंगे। आपने उन एरिया में देखे पट्टों का, आपको सबको पता होता है वो कॉर्नर में बैठते हैं, आपने कॉर्नर उसको जो है ना वो गदा घास या जिससे भी नेस्टिंग मटेरियल जो गर्म हो, डायरेक्ट उनका लिंक ना बने ज़मीन के साथ, उस पर रखेंगे तो हो जाएगा। बाकी बल्बों का जो सिलसिला है, मैं अगर अपनी बात करूँ तो मैं जब इसको ढकता हूँ तो मैं एक रोशनी वाला बल्ब जलाता हूँ, एक ज़ीरो का बल्ब जलाता हूँ। जब परिंदे अपनी जगह पे पहुँच जाते हैं 5-10 मिनट में तो मैं रोशनी वाला बल्ब बंद कर देता हूँ, पैक करके नीचे चला जाता हूँ, अपने दूसरे मामला देख रहा होता हूँ। फिर रात को सोता हूँ जब भी मैं, मेरा जो भी टाइम है, आपका जो भी हो, 12 बजे, 11 बजे, 10 बजे, सोते वक्त क्या करता हूँ, वापसी ऊपर आता हूँ, रोशनी वाला बल्ब जला देता हूँ जो पीली रोशनी देता है और साथ में हीट देता है। उससे क्या होता है कि वो दाना खाने के लिए उतर के आते हैं, जो भूखे होते हैं सिर्फ वही, जो भूखे नहीं होते उसके अलावा नहीं, क्योंकि मैं एक बल्ब जलाता हूँ पूरी कॉलोनी में तो वो सब में धीमी धीमी रोशनी जाती है। तो जो ज़रूरतमंद होता है वो ट्रे में आता है और बच्चों को फीड कराता है। तो मुझे रात में भी आवाज़ें आती हैं 12-1 बजे कि बच्चों को फीड हो रही है, और मेरा डेथ रेशो ख़त्म हो गया शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे 3-4 मर रहे थे, बाकी सुस्त हो रहे थे। एप्पल साइडर विनीगर मैंने उन्हें दिया, वेब्रामाइसिन की जो है वो करा दिया मैंने उनको, ताकि जितना दाना गंदा खाया है वो सही हो जाए। इसके अलावा मैं इनको विटामिन और मिनरल जो है ना अच्छी क्वांटिटी में दे रहा हूँ, और मैं अभी एक वीडियो आएगी उसमें भी मैं आपको दिखाऊंगा कि मैं दाने में क्या मिला के दे रहा हूँ। वीडियो एडिटिंग में वो वीडियो जो है मेरे चैनल पे आपको दिखेगी इंशाल्लाह, आप वो भी इस्तेमाल करेंगे ये चीज़ें। तो आपने अपने अच्छा सर्दियों में आपने देखा है पट्टे बिखरे बिखरे से अजीब से साइज़ भी नहीं निकल रहे, वो सिर्फ यही वजह है, उनकी ग्रोथ ही नहीं है। मेरे जो अल्हम्दुलिल्लाह पूरे इसका तो भाई अलग ही है ना, ये तो अफलातूनी चल रहा है। तो इस सिरप इतने, ये सिरप ऐसे ख़त्म कर रहा है जैसे मेडिकल स्टोर पे ही मिल रहा होता है, और ये भरपूर असल में ये बड़ी अच्छी निगहदाश्त कर रहा है, इसमें कोई शक नहीं है। अब उसको ये समझ लें कि इसके पास वक्त है, या ये समझ लें इसके पास अभी जो है ना इतना काउंट नहीं है, इतने झमेले नहीं है, और इतना जंबे असल में जो होता है ना, जब बर्ड्स का रश ज़्यादा हो जाए फिर बंदा जो है कहता है यार बाद में कर लूँगा। जब छोटे बर्ड हो फिर आपको 1 या 2 दिन में आपको रिकवरी नज़र आ जाती है, फीदर में भी शाइनिंग नज़र आ जाती है, तो फिर आपका जो दिल होता है वो और चाहता है कि यार मैं और करूँ। तो इस वजह से, और मैं जो आपको बताऊँ एग फूड मेरा होता है, फिर किसी दिन मैं जो है पालक के पत्ते वगैरह, सलाद के पत्ते और वाइटामिन कैल्शियम की मेरी एक फ़िक्स रूटीन है। और उसके बावजूद जो है मैं और भी जो फर्दर चीज़ें होती हैं मैं अलबत्ता उबले हुए चावल बहुत ज़्यादा लोग पूछ रहे हैं, लोग देते हैं, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन हम नहीं देते। रोटी भिगो के लोग देते हैं लेकिन हम नहीं देते, क्योंकि मुश्ताक भाई कहते हैं कि यार ये रिस्क पे जब ये पाँव लगते हैं तो मेरे सीनियर्स ने मुझे थोड़ा सा अवॉइड करने का बोला। उन्होंने बड़े प्यारा जुमला बोला, उन्होंने कहा कि अगर ये चीज़ें दूसरी चीज़ों से पूरी हो सकती हैं तो रिस्क की तरफ ना आ जाएं, क्योंकि इसमें इख्तलाफ पाया जा रहा है। फेसबुक पे बड़े लोग आपस में लड़ रहे होते हैं, मैं देख रहा होता हूँ, मतलब खामोश होता हूँ मैं, क्योंकि वो जो रोटी खिलाते हैं ना, जो घरेलू चीज़ें जो लोगों को खिलाते हैं, उन बर्ड्स में ना वो कोलेस्ट्रॉल की लेयर आती है, जिससे वो जो है ना अपने आप को एचिंग करते हैं, मतलब खारिश वारिश करते हैं। तो इस पर 2 फरीकें, 2 ग्रुप हैं आपस में मतलब डिबेट कर रहे होते, तो अच्छी चीज़ नहीं है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि एक चीज़ अगर आपको सेब से मिल रही है तो आपको अंगूर खाने की क्या ज़रूरत है। एक बात कह रहा हूँ मैं आपको विटामिन से सरोकार है ना, मिनरल से सरोकार है, दूसरी चीज़ से मिल रहा है, ठीक है। अब ये चावल का मैं करके दिखा भी दूंगा, दे भी दूंगा, चावल खाते हैं शौक से, लेकिन एक दफ़ा दे दिए तो दे दिए, रूटीन के हिसाब से नहीं। अब सीनियर दायरे हर बंदा अपनी एक डोरी पकड़ के रखता है ना, तो जो सीनियर्स मेरे साथ हैं जो अभी तक मुझे यहाँ पर लाएँ अच्छे अच्छे मशवरे दे के, तो मैं उनका मशवरा मानूंगा भी और मुझे उन पर ट्रस्ट भी होता है। मैं ये नहीं कि तो नहीं दें, आप अपने सीनियर्स की माने, हम अपना एक बता रहे तरीक़ेकार कि हम इस तरीक़ेकार से चलते हैं, हम रिस्क फैक्टर पे नहीं जाते, हम रिस्क वगैरह नहीं ले रहे होते। अच्छा, एक और चीज़ जो मेजर चीज़ है वो स्किप कर गया कि जो भाई पाबंद है, देखें एक तो वो है चस्का पार्टी। चस्का पार्टी वो होती है, वो बुध बाजार जाती है मूली गाजर लेने, सही है, और उनको दिख जाता है भांगड़ियों के पास परिंदा, वो परिंदा ला के अजियत में डाल देते हैं घर में ला के। उनको ना जुस्तजू होती है, ना वो इंटरनली बर्ड्स के शौकीन होते हैं, ना कुछ, वो इसके लिए कोई तगोदो नहीं कर सकते। खालिस बर्ड लवर, बर्ड कीपर, जिसकी जान जाती है बर्ड्स बीमार हो, बर्ड्स को छींक आए तो उसको बुखार हो जाए, ऐसा बर्ड लवर जो होता है उसके लिए मैं बात कर रहा हूँ कि मगरिब होए जब आप पैक करें आपने पानी उठा लेना है, लेकिन उस शर्त पे उठाना है कि आप सुबह इनसे उठने से पहले उठे हो। अगर सुबह आपने नीम गर्म पानी इनको देना है, आपके आधे से ज़्यादा प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। ये पानी इतना ठंडा हो जाता है पड़ा पड़ा, सुबह का इनका जो घूंट होता है ना, अगर ये नॉर्मली 1 घूंट लेते हैं तो सुबह में ये 10 घूंट का पानी मतलब इनहेल करते हैं अपने अंदर।
जब वो इनटेक करेंगे ना इतनी क्वांटिटी, वो ठंडे पानी की जाएगी, तो आपको हमें क्या होता है चेस्ट इन्फेक्शन, नमूनिया, ये नज़ला इससे भी वगैरह। हिसाब लगा लेना, जो भाई पानी गर्म नहीं करते, सुबह नमाज के लिए उठते हैं, वो जब टैंकी के पानी से वजू करते हैं तो फिर उनको भी अंदाज़ा हो गया होगा, जो बर्ड रखते हैं और हाँ, नमाज साथ पढ़ते हैं सुबह फजर की, तो वो सर्दियों में तो ये होता है कि नमाजी बंदा नमाज पढ़ने के लिए नहीं कतराता, वो तो बेचारा वजू से परेशान होता है ना। और जो सच्चा होता है वो कर लेता है। लेकिन बात ये है कि अल्लाह ताला ने भी कहा है एहतियात करें, एक वसाइल दिए हैं। नीम गर्म पानी में कितना अच्छा, मेरा तरीका क्या है, मैं कैन जो होते हैं ना अपने, मेरे परिंदों के कैन, मैं छत पे ला के रख देता हूँ। कैन की तो लाइफ ख़त्म हो जाती है, लेकिन छत पे ला के रखता हूँ, धूप से ही वो गर्म हो जाते हैं, वही पानी में उन्हें देता हूँ। आप लोग चूल्हे पे थोड़ी देर रख लें, उसमें थोड़ा ठंडा मिलाएं, आधा ठंडा मिलाएं, आधा गर्म मिलाएं, आपकी क्वांटिटी कम होगी, गैस भी कम खर्च होगी और पानी इनको नहीं तो गर्म इतना ही मिलेगा। कर लें कि वो जो ठंडे पार्टिकल्स हैं वो आपको समझ आने लगे कि बस अब वो उनका जो है जोर टूट गया है, वो पानी भी एक्सेप्टेबल है, ना कि बस बिल्कुल ठंडा ही आपने टूटी से भरा टैंकी वाला उसी तरह दे दिया, तो वो फिर इस पे थोड़ा। इस पे जो है ना ज़्यादातर इस पे अमवातें हो रही हैं और इस पे प्रॉब्लम हो रही है, इसमें बदला नज़ले में आता है और इस पे जो है ना वो बुखार उखार में आता है। तो इसमें मुश्ताक भाई, इसमें मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा, जो लोग जो है कॉलोनी की सफाई जो है एक तरतीब से रेगुलरली करते हैं, तो सर्दी के मौसम में मैं मुश्ताक भाई से पता नहीं, लेकिन मेरा ये तजर्बा है, मेरा ये कहना है कि उस टाइम सफाई को रोक लें, दाने का भूसा और ये नेस्टिंग जो है ये पड़ी रहने दें, ये भी काफ़ी हद तक जो है इसको गरमाइश देगी। क्योंकि मेरा ये कहना है कि मेरे पास जो बर्ड्स कॉलोनी है उसमें जो है नीचे मार्बल लगे हुए हैं, अगर मैं सफाई करूँगा तो वो मार्बल जो है रात में इंतहाई ठंडा हो चुका होगा। मैंने एक दफ़ा करके देखा है, लेकिन मुझे उससे समझ आई कि यार नहीं, ये मैंने गलत किया, लेकिन ये मेरा मानना है और मुश्ताक भाई का मुझे नहीं पता। छिलके छिलके बिल्कुल, मेरी कॉलोनी में भी छिलके पड़े हुए हैं, मैं भूसा नहीं हटा रहा, लेकिन ये तजुर्बे से आपने देखना है कि भूसा कितना पुराना हो गया है। उसमें अगर बीट ज़्यादा मिल गई है और फिर वो गीला भी हो रहा है तो फिर तो आपके लिए ख़तरा है, उसमें कीड़े पैदा हो जाएंगे। अगर भूसा गीला नहीं हो रहा है एक साइड साइड पे, तो ये इनके लिए अच्छा है। और दूसरी चीज़ ये, इसको इस वीडियो को हम, मैं कहता हूँ पूरा ही कर देते हैं, इसमें हम जी ग्रीन फूड भी बता देते हैं, ये सही। फिर सवालात होंगे क्या, इसको हम और आगे लेके जाते हैं। आप जो है ना, अब नहलाने की बात आए, देखें शावर फिंच को देना ज़रूरी है, वरना इनमें ना जुएँ वगैरह पैदा होती हैं और ये अपने परों को झाड़ती भी अपने तरीके से। यानी कि आपने देखा जंगल में लोट पोट होते हैं, फिर मिट्टी में जाते हैं लोट पोट होते हैं, तो ये अपने अंदर की चीज़ों को अपने तरीके से निकालते हैं, जैसे कुड़क मुर्गी अंडों पे बैठी होती है उसको जुओं को निकालती है, इस तरह से। तो आपने किस तरह करना है, देखिए धूप निकल रही है, इस वक्त धूप निकल रही है, हमने जितनी वीडियो बनाई ना, माथे पे ना थोड़ा गीलापन हमें आ गया है, सही है। अब इसमें ये होता है कि ये वाली धूप में मैं शावर दे सकता हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि शावर ये लेने में 1 मिनट लगाएगी, 1 मिनट के बाद ये स्टिक्स पे बैठ जाएगी और ये खुद से धूप भी लेगी, अपने आप को झाड़ेगी, तो ये फ्रेश फील करेगी। लोग पूरी सर्दियाँ नहलाते नहीं हैं, उससे भी उनके परों में फीदर प्लकिंग और ये जो जुएँ वगैरह माइट लाइट पैदा हो जाते हैं, पूरी कॉलोनी में भर जाते हैं, मटकियों में भी चले जाते हैं, क्योंकि ट्रैवलिंग करते हैं, एक दूसरे से ट्रांसफ़र होते हैं। तो शावर देना ज़रूरी है। शावर में पिंकी पोटेशियम परमैंगनीट की कुछ पार्टिकल डाल लें, हल्का सा पिंक हो जाए, वो नहाने के लिए रखें, लेकिन वो पानी भी नीम गर्म रखें। नीम गर्म पानी रहेगा, उसमें पोटेशियम परमैंगनेट होगा जो इनकी जरासीम को मारेगा। और लोग कहते हैं पी लें तो क्या हो, आप पहले पानी पिला के रखेंगे ना तो फिर पी भी लेंगे तो कोई मसला नहीं। तो आप प्यासा रख के मत देना, कुछ भी नहीं होता। मेरी कॉलोनी में वो पीते भी हैं, लेकिन आप पानी रखें, पानी से जब पी लेंगे तो फिर उससे नहाएंगे भी, उसके बाद ये सूखेंगे और फिर फ़ौरन से पोटेशियम परमैंगनेट हटा देना है। अब सर्दियों की खुराक के बारे में आपको बताते हैं। सर्दियों की खुराक में ग्रीन फूड पे आ जाते हैं, तो पालक, मेथी, लूसन, इसका इस्तेमाल करें। एक एक दो दो दिन का गैप दे दें, एक चीज़ दें, एक एक दो दिन का गैप दें, ज़्यादा गीली ना हो, पानी से निचोड़ के पानी को थोड़ा सा सुखा दें, उसके बाद दें, बारीक बारीक करके दें, स्नैक शेप में पतले पतले कीड़े नुमा बनते हैं, इस तरह से दें। एक फूड दें, एक फूड में जर्दी अंडा सब मिक्स करके दें, छिलके भी पीस दें, छिलके भी पीस के दे सकते हैं आप, कोई मसला नहीं। अंडा पूरा पका हुआ हो, कोई भी चीज़ आप रखेंगे तो उसे 3-4 घंटे बाद उठा लें, क्योंकि वो ठंडी होती है और ख़राब होती है, जितना खाना होता है खा लेते हैं। उसके बाद सीड पे आ जाए तो मिक्स सीड में आप दे सकते हैं, मोटी कंगनी, बारीक कंगनी, लाल कंगनी, कनेरी सीड, ये मिक्स करके दे सकते हैं। मैं सिर्फ बारीक कंगनी और लाल कंगनी इस वक्त चला रहा हूँ, मोटी कंगनी मेरी कॉमन वाली खाती नहीं है। जावा वगैरह को तो मैं जावा के साथ दे रहा हूँ, लेकिन मेरी ये खाती नहीं। कनेरी सीड महंगी है, मैं दे नहीं सकता, मैं देता नहीं हूँ। मैं दूसरे विटामिन में, जो कनेरी सीड का पैसा है वो दूसरे विटामिन में मैं उनको खर्च करता हूँ, प्योर सब्जियों में खर्च करता हूँ, तो वहाँ से मैं उन चीज़ों को पूरी कर देता हूँ। मेरा ख्याल है कुछ और सर्दियों के हिसाब से रह गया है। नहीं, सर्दी के हिसाब से यही जो रह गया, बाकी आपने लाइट वगैरह बता दिया। सेरेमिक बल्ब के बारे में आपने पहली वीडियो बना ली है, तो इधर बताना जो है, फिर आपको पता है कुछ लोग ऐसे हैं कि वो कहते हैं कि यार आप दिमाग खा रहे हैं, बहुत लंबा खींचते हैं। एक चीज़ ये, बस जो बर्ड लवर है उसको लंबा खींचना, वो तो शुक्र अदा करता होगा, ये लंबा खींचना भी हमारा कंप्लीट पैकेज मिल गया। जगह जगह ना सर्च करना ना करना, थोड़ी थोड़ी वीडियो। बेवकूफ़ लोग क्या करते हैं, टाइटल देख के दूसरे की वीडियो थोड़ी देखते हैं, अरे मज़ा नहीं है इस पे जाए, वो उतना ही टाइम इंटरनेट ज़ाया कर चुके होते हैं। हम तो एक ही चीज़ में दे रहे हैं। इसके अलावा वो लोग भी पूछेंगे यार अगर सर्दी लग गई है तो क्या करें, सर्दी लग गई है तो उसको हीट दें, बल्ब के पास सेपरेट करें, एक फूट दें उनको,
और एरीनेक जो है वो दें, कम क्वांटिटी में दें, 1 लीटर में 4 ml इस तरह करके एरीनेक दे सकते हैं। बुखार है तो ब्रोफीन दे सकते हैं। कम से कम डोज दिया करें, क्योंकि इंसानों की मेडिसिन है, बर्ड्स पर इसके हैवी असरात होते हैं, तो इसलिए कम से कम करके देंगे तो ठीक है। वार्म करके रखें, इन्हें गर्म करके रखें। लेकिन इसमें जो है आपको एक चीज़ बताता चलूँ, जिसको डायरेक्ट सर्दी लग गई और उसको आपने सोचा कि यार सुबह इसको मैं इसकी प्रिकॉशन लूँगा, तो वह आपको इस चीज़ की गारंटी देता हूँ कि सुबह तक आपका बर्ड जो है या तो मर चुका होगा या तो लास्ट स्टेज। आपका बर्ड आपको जब महसूस होगा, और सर्दी लग रहा है, वह बर्ड जो होता है वो आपको साफ अपने जो है बता देगा कि यार इंडिकेशन ऐसी दे देगा कि यार मुझे सर्दी लगी है, तो उसको आपने फ़ौरन से बल्क की हीट देनी है। तो ये मैं चाहूँगा कि अब ये वाइंड अप कर दे। मेरे पास जो है ना थोड़ा सा काम आ रहा है पीछे, बैकएंड पे मुझे इशारे किए जा रहे हैं, कंट्रोल रूम से मुझे सिग्नल मौसूल हो रहे हैं, तो मैं जाना चाहूँगा। अब ये इस अपनी वीडियो को कंटिन्यू करेगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज आप मेरे लिए ढेर सारी दुआएं करेंगे। आज बहुत से बर्ड लवर का बिलखसूस जो है ज़ेब्रा फिंच लवर जो हैं वो आज मेरी वीडियो से बहुत ज़्यादा खुश हुए होंगे, जिन्होंने सही मानों में पूरी वीडियो देखी होगी, मुझे ढेर सारी दुआएं भी देंगे। तो दोस्तों आप लोगों से इजाज़त चाहूँगा इस अपनेपन के साथ कि अपने मेज़बान को दीजिए इजाज़त, इस दुआ इस उम्मीद के साथ कि पाकिस्तान और दुनिया भर में परिंदे और परिंदों वाले तरक्की करते रहें। मिलेंगे नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।